Hello friends, how are you? Welcome to textbook.com. I hope all of you are fit and fine. Please tell me friends if my voice is absolutely audible and I am visible so that we may start our session. Hello Priya, how are you? Kaise ho? Priya Dubey and Aarti Sharma, Sachin, jaldi se ek baar mere sath jud jaiye friends, sare bacche. Aaj to aapko pata hi hai, Friday bhi hai aur aaj weekend bhi aapka aa gaya hai. काम करते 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 अच्छे खासे हम रिदम के साथ बिल्कुल बिना किसी ब्रेक के हम लोग चल रहे हैं एंड आई एम वेरी हैप्पी. आई डोंट थिंक सो, आई नो सो, यू विल डेफिनेटली क्रैक एग्जामिनेशन. जो बच्चे इतने अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं उनका एग्जाम कभी रुक ही नहीं सकता. आज भी कुछ मैं ऐसे ही बेहतरीन एरर के साथ आप लोगों के सामने आ गया हूँ. आपको काफ़ी अच्छा भी लगेगा. इफ यू फेस एनी काइंड ऑफ डिफिकल्टी इन गेटिंग द लिंक, आप प्लीज़ जो है जल्दी से आप जो हमारा पब्लिक चैनल है इंग्लिश बाय विदी सर अंडरस्कोर टेक्स्टबुक, आप इसको ज्वाइन कीजिए ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए. हाय अंजलि, हाय चारी, सब बढ़िया? ठीक है, इट्स ओके. गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग. सारे बच्चे रेडी हैं राइट विद कॉफी? हाय प्रीति, हाय विल्सन, मे आई कम इन? ओह, यू आर मोस्ट वेलकम माय बडी विल्सन, यू आर मोस्ट वेलकम. And let me tell you guys, today I will give you n number of beautiful questions and you will definitely feel satiated having learned all the concepts of grammar. Sindhu, Wilson, Shantanu, Sachin, Cherry, Anjali, Vandana. So first question, without any kind of delay, any kind of glitch, I would like to throw before you. And the time has already been given. Please give me the answer. Hi Shelly, how are you? Hi Aman, hi Bhavna. Now you know the drill guys, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, up to 25 you can mark and you can have the options before you, right? If something is right then you will click tick, if something is wrong you will cross it. C is the right answer, maybe, I don't know. B is the answer, C and B, there is a confusion in that between Shantanu and Cherry. Both are absolutely great students, let us see. But as there are more words for C, so I will definitely go with C. Ostensibly, he was on a business trip, but he spent most of the time, not most of time is not there. Hi Simran, how are you? He spent most of the time, most of the time, you can say, right on the beach. Right, ostensibly, visibly, that is absolutely visible, right. At beach will not be there, most of the time aega. Theek hai? Most of the time on the beach. Got it na? Sachin, Aman, Simran, Bhavana, is any problem? Do you guys have any problem, right? Regarding this question. Ostensibly, he was on a business trip, but he spent most of the time on the beach. So I think I will go with answer C. Right, most of the time will be the right answer. Question number next is before you guys give me the answer fast, come on. Which is sir? I think he omit as it came twice superfluous. Not at all. I will explain in detail also. Hi VK, how are you? Vijit sir. Vivek, actually ekdam se na class ho jati hai ye. To mujhe ek aadha pink kar diya karo yaar. Main usme dal dunga, don't worry. Theek hai? शांतनु सब डी बोल रहे हैं. डी क्यों बोल रहे हैं भाई? द सेक्रेटरी ओनली प्रीति इज देयर हु हैज डिफरेंट आंसर. सिमरन कौन हैज अ डिफरेंट आंसर? बिट्टू, शैली, अमन. डी में तुम्हें क्या लगा है जरा मुझे बताओ. द सेक्रेटरी एंड द प्रिंसिपल ऑफ द कॉलेज आर अटेंडिंग द डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल मीटिंग एट द इलेक्टोरेट. At the collectorate, sorry. Komal, मुझे भी तो बताओ ना क्या है. I also wanted to know what is the error in error D. मुझे भी बताओ. तो actually you are guys are saying sir actually हमें भी नहीं पता. ठीक है, हाँ new error आपका आएगा, बहुत ही बढ़िया, शाबाश. ठीक है ना, मुझे मुझे लगा कि आप लोग सी बोल रहे हो सारे.
मुझे लगा कि अब पता चला है कि आप तो डी डेल्टा तो बोल रहे हो, ठीक है हाय आस्था, ठीक है ना, डी डेल्टा आएगा बिल्कुल, इसमें कोई भी एरर नहीं है। क्यों एरर नहीं है देखो जरा कैसे आएगा, द ये मैंने आपको बताया हुआ है, प्लस नाउन प्लस एंड प्लस द राइट प्लस नाउन। मैं ये सोच रहा हूं मैं कि सारे डी क्यों बोल रहे हैं, है ना, तो ये अपने आप में यहाँ पे आर आ जाएगा, काम खत्म हो गया, आपको पता चले गया है। और एक दूसरा रूल भी है वो भी जरा सुन लो इसका, द अगर आएगा प्लस नाउन आएगा प्लस एंड आएगा प्लस नाउन आएगा तो उसके बाद यहां पर क्या कहते हैं जरा बताइए, सिंगुलर वर्ब आ जाएगा। यू गॉट माई पॉइंट ऑफ नॉट, ऐसे हो सकता है कि नहीं हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है साहब, क्लियर है कि नहीं है जल्दी बताइए, प्लीज टेल मी दैट यस सर एब्सोल्यूटली ओके, कोई दिक्कत। गुड इवनिंग गुरु जी, हाय काजू कैसे हो, जल्दी आ जाओ सारे, लेट मत क्या करो यार। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके आपके सामने, गिव मी द आंसर। द प्रिंसिपल एंड सेक्रेटरी काट दो, उसमें से द द काट दो, फिर वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हो जाएगा, एग्जांपल वी के उसमें इज आ जाएगा। वी आर गोइंग टू लॉन्च दिस 3 crore प्रोजेक्ट विद इन द नेक्स्ट, एब्सोल्युटली ओके। सो यू नो वेरी वेल दैट ए टेन रुपी नोट इज द राइट आंसर, राइट, ए 10 rupee नोट, गॉट इट ना, 3 crore प्रोजेक्ट, नॉट 3 crore प्रोजेक्ट विल नॉट बी देयर, 3 crore प्रोजेक्ट विल बी देयर, राइट, और यू कैन से 3 crore प्रोजेक्ट, है ना। तो आई थिंक ईच एंड एवरी स्टूडेंट is giving me the correct answer and I'm very happy, right, that yes at least now you have some of the concepts that are absolutely clear before you guys. There are 1 or 2 points in each and every chapter, they may act as a deterrent, but guys let me tell you, the examiner do not at all go for controversial questions, because you are just aspirants. You are not the teachers or the pedagogues of English language. That's why he wants to give you very simple questions, right? And whatever the pedagogy that I have taught you so far, you have to understand those rules. That's it. Kaam khatam. We are going to launch this 3 crore project, right? This 3 crore project will be there. So, ye CDNA ho jayega 1, 2, 3, 4, 5. Bahut badhiya. We have the right answer. Got it na? Question number next. Yeah. Give me the answer. Come on. Yes, please. Yes, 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 please. All right. Jaldi bataiye mujhe. Come on, come on, come on. I will be very, very happy if you tell me the correct answer. Jaldi, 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 jaldi. Come on, come on, come on. Jaldi, jaldi, jaldi. Come on, come on. कमऑन जल्दी बताइए शहबाज क्या आंसर आएगा। तो अगर मैं बात करूं, राइट, क्या लगाया आपने इसमें, ठीक है ना, वेरी गुड। वर्थ के साथ अगर कभी भी वर्थ आएगा तो उसके साथ हमेशा क्या आता है, V1 प्लस ING आता है, ठीक है ना। तो द लायर आस्ट इफ इट वॉज, ये इफ वाला जो है तो मतलब वो कंडीशनल वाला इफ नहीं है ये, ठीक है ना, इफ ये क्वेश्चन पूछने वाला इफ है, यदि वाला है ना, इफ इट वाज क्या क्या वाला है, सॉरी यदि वाला कह रहा हूँ, क्या वाला, इट इफ इट वाज वर्थ टू टेक, वर्थ अगर कभी भी लाइफ में आ जाएगा आप लोगों का, ये आप लोगों का जनरल पॉइंट है, एक वर्थ अगर कभी भी आएगा तो उसके बाद V1 प्लस ING ही आता है, ठीक है ना। इफ इट वॉज वर्थ टेकिंग द मैटर टू कोर्ट, If it was worth taking the matter to court, ऐसे आप यूज कर सकते हैं। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई, कर लोगे ना,
ऐसे यूज कर लेना है इसको। ओके क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया, शाबाश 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 शाबाश। वेल बहुत तेजी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके आंखों के सामने है, गिव मी द आंसर फास्ट कम ऑन, अच्छा लगेगा, जल्दी बताओ। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। बी आर यू गॉट इट, क्यों आएगा? दे लेफ्ट देयर एल यू डबल जी ए जी ई, लगेज होता है, लगेज कभी जिंदगी में कोई वर्ड नहीं होता, ठीक है ना, अनकाउंटेबल नाउन होता है, आर के वाई ट्रिपल वन। एक और बताओ लगेज के साथ साथ, कोई और वर्ड बताओ, बैगेज, थोड़ा ये एक बार रिवाइज करवा दो, बैगेज क्वेश्चन बनेगा इसमें से, ध्यान से सुन लेना बेशक तुम लोग मेरी बात, लगेज बैगेज। और बोलो पोएट्री, क्रॉकरी, कटलरी, ओके ज्वेलरी, ज्वेलरी जे डब्ल्यू डी एल ई आर वाई, ज्वेलरी, पोएट्री, क्रॉकरी, कटलरी, ज्वेलरी, ट्रैफिक ले लेते हैं, ठीक है ट्रैफिक। और बोलो और बोलो और बोलो और बोलो, ठीक है इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन एविडेंस बोलते नहीं हूं, स्मोकिंग वर्क बस, ग्रेटिट्यूड क्या बात है, कटलरी पोएट्री ये ऐसे याद होना चाहिए, नॉलेज श्रीनाथ, सीनरी एविडेंस, सीनरी देखो एक वर्ड आया बहुत बढ़िया, एस सी ई एन ई आर वाई, सीनरी, सीनरीज कभी नहीं होता, फर्नीचर राइट, बैगेज लगेज, ये हमेशा ध्यान रखना, इनसे कभी भी आप लोग जो है इसको प्लूरल आप नहीं कर सकते, ठीक है ना अजी। ओके गाइज दिस इज द टेक्स्ट बुक पास टू एस अप ऑल योर एग्जामिनेशन, लेट मी टेल यू दैट दिस इज वन ऑफ द बेस्ट गेटवेज फॉर यू गाइज। एंड अगर मैं बात करूं, चाहे आप लोग इंग्लिश लैंग्वेज के क्वेश्चंस ढूंढ रहे हो अपने लिए, या मैथमेटिक्स, या आप लोग रीजनिंग, या आप लोग जीएस, यू कैन हैव दिस पास एंड यू विल डेफिनेटली फील द डिफरेंस। आप मेरा कोड यूज कर सकते हो VADPAWS, ठीक है, कितना सुंदर सा कोड है, आप लोगों को फर्दर 10% डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। ओके तो अपने एग्जाम को, चॉकलेट भी बिल्कुल आता है, अपने एग्जाम को इस बार छोड़ना नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है, यू मस्ट बी यू नो प्रिपेयर्ड इन अ वेरी यू नो गुड मैनर और ग्रेट मैनर, दैट्स इट। चलिए शाबाश, नाउ दिस इज द क्वेश्चन दैट आई हैव जस्ट एक्सप्लेन टू यू गाइस, यस सर वी डू इट, थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू, कम ऑन। द मशीन इज मोर एफिशिएंट, एफिशिएंट का कंपैरेटिव फॉर्म एफिशिएंटर एफिशिएंटेस्ट नहीं होता, ई डब्ल्यू एफ आई सी आई ए एंड, एफिशिएंट एक एडजेक्टिव होता है, मोर एफिशिएंट मोस्ट एफिशिएंट राइट, राखी धरानी वालू काजू पिकरू, ठीक है, टेक हेल्प विद आशीष, वाह व्हाट अ ग्रेट नेम यार, ठीक है, दैट विल बी इक्विपमेंट्स, कोई वर्ड ही नहीं होता जिंदगी में, ई क्यू यू आई पी एम ई एन डी होता है। तो देखो अब आपको देखते ही आप लोगों का आंसर जब आने लग जाए तो सोच लेना फिर काम बढ़िया चल रहा है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, मैं क्यों टाइम लगाऊं बिना बात में, आगे बताओ, अब धीरे धीरे करके थोड़े से क्वेश्चन का इंटेंसिटी बढ़ने लग जाएगा। हाई मोहिनी अमृतकर राखी, इट्स माई पर्सनल रिक्वेस्ट टू यू, फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड्स 6 PM आई एम गोइंग टू स्टार्ट द मॉक टेस्ट सीरीज राइट फॉर this ATC and आपका एग्जाम, एज यू नो दैट एग्जाम इज अप्रोचिंग, 27th को आपका एग्जाम है, डेट आ चुकी है, तो इसीलिए अब मंडे से आप लोगों के धुआंधार प्रैक्टिस क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। ये क्या मतलब है, मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा, आप लोग इसमें ये आंसर सारे बोल रहे हो, रीडिंग न्यूज पेपर्स, एक पेपर ही करना, क्यों न्यूज पेपर्स नहीं हो सकता, मेरी बात सुनो, गलत बोल रहे हो आप लोग यहाँ पे सारे, बहुत पहले तो मुझे थैंक यू बोलो। अतर खान का आंसर देखो आप लोग, अतर खान साहब बिल्कुल सही बोल रहे हैं, क्या बात है, एस हटा दो, क्यों लोग हटा दो, नहीं हटाता जा, हद कर रहे हो, पेपर पेपर जो होता है वो आप लोगों का अनकाउंटेबल होता है, न्यूज पेपर थोड़ी होता है अनकाउंटेबल, न्यूज पेपर तो न्यूज पेपर होते हैं, द हिंदू पढ़ता हूँ मैं, टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ता हूँ, न्यूज पेपर बिल्कुल ठीक बात है,
अच्छा सचिन आप यहाँ पे हेल्प यू टू अंडरस्टैंड बोल रहे हो, हेल्प यू आप सीधा यहाँ पर देखो, या तो आप यहाँ पर ये भी बात कर सकते हो, जो आपका लेट आया हुआ है, लेट आता है, बिड आता है, मेक आता है और हेल्प आता है। मैं आपको 1000 बार ये रूल बता चुका हूँ। आप लोग या तो आप इसको ऐसे कर सकते हो, लेट बिड मेक हेल्प राइट, दे विल हेल्प यू अंडरस्टैंड, दे विल हेल्प यू अंडरस्टैंड बैंकिंग एंड बिजनेस कंसेप्ट। आई होप लेट बिड, देखो सारी गाने कंसेप्ट आया है, लेट बिड मेक और हेल्प वी वन लेते हैं, यहाँ से आप इन हटा दो, दे विल हेल्प यू अंडरस्टैंड बैंकिंग एंड बिजनेस कंसेप्ट, ऐसे आएगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं? ठीक है, आप अगर एक बात और बता दूं मैं आप लोगों को, ध्यान से सुन लेना, ये भी है। जो बच्चे ये बोल रहे हैं सर हम यहाँ पे इन प्रेपो लगाएंगे, आप इन लगा सकते हो, लेकिन मैंने फिर आप लोगों को ये बोला हुआ है अगर आप इन लगाओगे तो उसके साथ आप लोगों को V1 प्लस ING भी तो लगाना पड़ेगा, जो आप लोग बता रहे हो, प्रीति वगैरह जो बता रहे हैं कि सर ऐसे हो सकता है। हाय सागर कैसे हो, ठीक है वर्मा जी, समझ में आया? कोई बात नहीं, दोबारा ले लो आप, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। देखो देखो मेरी बात सुनो, हेल्प जब आ जाता है, हेल्प हेल्प का कंसेप्ट ये होता है कि उसके साथ सीधा V1 आता है, ठीक है। हेल्प के साथ क्या आएगा? V1 आएगा। दे दे हेल्प मी COMPLED कंप्लीट द प्रोजेक्ट। लो भाई, एक तो ये है, आप लोगों को ये अटपटा लग रहा है, आप लोगों को 1000 बार लगे, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता। पहली बात, दे हेल्प्ड मी, आप यहाँ पर इन लगा सकते हो, क्योंकि असिस्ट जो होता है, असिस्ट अपने साथ में इन प्रेपो लेता है, असिस्ट परसिस्ट हेल्प, ये इन प्रेपो के साथ भी आ सकता है, लेकिन अगर इन आएगा तो फिर V1 प्लस ING के साथ जाएगा, क्योंकि प्रेपोजिशन के बाद में से जेरंडियल फॉर्म आती है, क्या आप लोगों को पता है ना इस बात, तो यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा। अगर आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आ गया तो हम थम्स अप दिखा सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप थम्स अप दिखाओगे तो, है कि नहीं? सारे बच्चे बताइए प्लीज, अब तो कोई दिक्कत नहीं है, थम्स अप नहीं दिखा रहे हो यार, क्या फायदा यार, 50 बच्चे देख रहे हैं, कम से कम तो बता दो। सर यही था मेरा आंसर, इन प्रेप अंडरस्टैंडिंग, हाँ तो बढ़िया बात है ना, वही वाला। आई लव कॉफी, आई डू नॉट लव कॉफी, कॉफी लव्स मी, अपने आप आ जाती है मेरे पास। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखो, सुबह होती है शाम होती है, कम ऑन गिव मी द आंसर ऑफ दिस वन। अगर आपने मुझे ये आंसर बता दिया, जिसने भी पहले आंसर दिया उसके साथ मैं एक कप कॉफी पीऊंगा, मैं देख रहा हूं यहाँ पे फर्स्ट आंसर किसका आएगा। कमान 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 कमान, जल्दी करो, मोर सेकंड रह गए, जल्दी करो। ए बिट्टू डुगल, अपना एड्रेस भेज देना, तुम्हारे साथ कॉफी नहीं पीऊंगा। गलत है, पीहू पीहू, मेरी बेटी का नाम पीहू है, पीहू के डेल्टा डेल्टा। अच्छा लॉजिक बताओ जरा, देर आएगा, RKY के साथ पीऊंगा, RKY111। अमन ध्यान से देखो, गलत बोल रहे हो, ठीक है, देर रिकॉर्ड्स नहीं होता, देर रिकॉर्ड्स होता है यार। देखो ना, बात किसकी हो रही है, बात गवर्नमेंट की नहीं हो रही, बात इंफॉर्मेशन की नहीं हो रही, बात गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स की हो रही है, DEPARTMENTS डिपार्टमेंट्स, देयर प्लूरल आएगा, प्लूरल दे कहां से आ गया, दे रिकॉर्ड्स कभी होता है क्या, दे तो सब्जेक्टिव केस होता है, आपको यहाँ पे पजेसिव ऑब्जेक्टिव लगाना है। समझ में आया कि नहीं, कर लोगे ना, डिपार्टमेंट से तो इसलिए देर आएगा। खतरनाक क्वेश्चन था, गलती नहीं होना चाहिए आज के बाद, पहले बता रहा हूँ, गिव मी द आंसर फास्ट, कम ऑन, जल्दी करो, उड़ा दो, उड़ाते रहो इनको, टाइम नहीं है। यस प्लीज,
these kinds of dresses, आशीष, शैली, चैरी, शांतनु, विल्सन, सारे बच्चे हाथ ऊपर कर लो। सीम्स और सीम, दोनों से दोनों बता दिया। नहीं, ऐसे थोड़ी काम चलेगा। एक बताओ मुझे, तुम ये समझ नहीं आ रही वो, अरे भाई इकोनॉमिकल टू मेंटेन वो अलग ही उसमें चल रही है। देखो वंदना धीमान की तालियां बजाओ। अबे रुको, ओए रुको, आड़ू रुको, सारे आड़ू रुको, एक नंबर के आड़ू इकट्ठे हो रखे हैं सारे पूरे इंडिया से। यहाँ पे मोर इकोनॉमिकल होगा। अच्छा तो ध्यान कहाँ लगा रखा बताना, कमाल कर रहे हो। तुम ये नहीं बोल सकते, अगर तुम ये बोलोगे, देखो यहाँ पे सीम्स लिखा हुआ है, सीम्स लिखा हुआ है, अगर इसमें दो गलतियां होती तो मैं बोलता ना कि दो गलतियां हैं। सीम्स लिखा हुआ है, सीम्स का मतलब V5 होता है। तुमसे तुमसे यहाँ पे दिस काइंड तो करानी जा रहा, दिस काइंड ऑफ ड्रेसेस, इस प्रकार की ड्रेसेस, दिस काइंड ऑफ ड्रेसेस, तुम इस प्रकार की ड्रेसेस तो हो सकती हैं, दिस काइंड ऑफ ड्रेसेस, हद कर रहे हो यार आप लोग। उधर कोई, उधर कोई, इधर लगा पड़ा है टाटा टाटा, कोई इधर पंजाब, कोई कलकत्ता, कोई किधर जा रहा, कोई किधर जा रहा। अरे उधर दिस काइंड कर दो ना तुम लोग। महिला, अच्छा ये भी कर सकते थे, ये तो यार बीडी सोचा ही नहीं कभी। क्यों, मेन वर्ड क्या हुआ फिर, मेन वर्ड आपका काइंड सिंगुलर हो गया, सिंगुलर तो सीम्स यहाँ पे बिल्कुल ठीक बैठा हुआ है। ओहो माथा पकड़ के बैठे हैं अभी, बाल खराब करती मेरे बिना बाद में, इतने इतने सुनहरे, इतने लंबे बाल हैं। अबे समझ में आ रही है, अब फिर यार कमाल कर रहे हो आप, उधर भाग रहे हो आप, थोड़ा इतना सा एरर था भाई साहब, खतरनाक क्वेश्चन है। दिस काइंड ऑफ ड्रेसेस, दिस काइंड ऑफ ड्रेसेस सीम्स, लो ये मुझे लग रहा नेट चला गया। दिस काइंड ऑफ ड्रेसेस सीम्स टू बी राइट, ऐसे यूज करेंगे। आज गलती मत करना, आज को पहले बता रहा हूँ, ठीक है विल्सन, आई यू विल यू नॉट कमिट एनी काइंड ऑफ मिस्टेक्स नाउ। अथर खान, भावना, सिमरन, वर्मा जी, प्रीति, प्रीति ज्योति, प्रल, प्रीति, विके, शांतनु, वासमूल, केश किंग चलिए ये भी खतरनाक है, क्वेश्चन खतरनाक है, जल्दी बताइए। आ गया भाई नेक्स्ट, आ तो गया, उड़ा दो फटाफट, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी करो भाई, टाइम नहीं बिल्कुल भी भाई साहब। कोमल कौशिक के लिए तालियां बजा दो, कोमल कौशिक हैज गिवन द करेक्ट आंसर, और ये बच्ची एग्जाम भी दे रही है अभी। आपका एटीसी क्लियर है साहब, कोमल साहब मैं बता देता हूं आपको अभी, क्योंकि ईच अगर आया हुआ है, अगर अभी भी आप लोगों को प्रॉब्लम है ईच में और एवरी में, तो फिर बहुत दिक्कत है। ईच अगर आएगा और प्लूरल नाउन आएगा तो जिंदगी में कभी नहीं आएगा, ईच के साथ हमेशा सिंगुलर नाउन आएगा, सिंगुलर वर्ब आएगा और सिंगुलर पोजेसिव आएगा। तो ईच पार्टिसिपेंट है तो ऑन हिज अराइवल आएगा, ठीक है ना, हिज अराइवल आएगा, नॉट देयर। रविराज इज राइट, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपकी आंखों के सामने, गिव मी द आंसर पार्ट, टाइम नहीं है बिल्कुल भी, जल्दी करो रविराज, कम ऑन, फर्स्ट आंसर आना चाहिए आप लोगों का, रविराज कम ऑन, जल्दी करो। द लैंडस्केप ऑफ कश्मीर इज बाय फार मोर एन्चैंटिंग ऑफ ऑल, व्हाट अ ब्यूटीफुल क्वेश्चन, सी व्हाट अ ब्यूटीफुल क्वेश्चन। टाइम नहीं है भाई, जल्दी करो, पूजा के चिकन आए। द लैंडस्केप ऑफ कश्मीर, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी सर अभी, ऑब्वियसली। कुछ बच्चे ए बोल रहे हैं, कुछ डी बोल रहे हैं, मोस्ट सी, विश्वजीत सिंह आर्या बेटा, इसलिए आपको बोलता हूँ रेगुलर क्लास अटेंड किया करो, ठीक है। कुसुम वार राइट, मुकुल राइट, सचिन नहीं, सचिन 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 नहीं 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 सचिन चौधरी साहब, देखो एक ट्रिक ले लो, पहले तो ट्रिक ले लो, अगर जिंदगी में कभी बाय फार आएगा,
बाय फार के बाद हमेशा द आएगा और सुपरलेटिव आएगा। ये क्यों नहीं याद करते हो तुम लोग ये चीजें? अगर कभी जिंदगी में अकेला फार आएगा तो फिर हमेशा कंपैरेटिव डिग्री आएगा मेरे प्यारे बच्चों, मेरे नन्हे मुन्ने राज दुलारो। तो बाय फार द मोर की जगह हो जाएगा मोस्ट एनचेंटिंग अवार्ड। ये डेल्टा द राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, गिव मी द आंसर फास्ट, कम ऑन, टाइम नहीं है, जल्दी करो, टाइम नहीं है, जल्दी करो, कम ऑन कम ऑन कम ऑन गाइस, कम ऑन। प्रीति, वीके, रविराज, रविराज कम ऑन, फर्स्ट आंसर आना चाहिए, कम ऑन। आरके भाई, काजू, वंदना, चेरे, ठीक है। जो इंग्लिश बाय वीडी सर अंडरस्कोर टेक्स्ट बुक वाला टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर लो, ताकि तो अगर कोई मैराथन क्लास होती है वीकेंड पे तो मैं बता दूंगा फिर आप लोगों को, ठीक है। अच्छी सी मैराथन लेते हैं जरा, अरे बोलो, ठीक है, मजा आ जाएगा। शी स्टेड इट टू मी, राइट, शी वॉज अपोज टू माई थॉट सजेशन, वाई दैट द रीजंस। अच्छा, कितने खतरनाक है। वंदना धीमान, सर इस चैप्टर को क्या कहते हैं? हाँ स्वीट, इस चैप्टर को क्या कहते हैं? कोमल शर्मा बोल रही है, इस चैप्टर को कहते हैं स्पोर्टिंग एरर्स, स्पोर्टिंग एरर्स। तुम रहने दो, मेरे खून मत पियो। द रीजन वाई साथ नहीं, क्यों नहीं आता, साथ आता है। द रीजन वाई अगर आएगा, रहने दो यार, तुम लोग रहने दो, तुम लोग नहीं बता पा रहे हो। मैं नहीं खेलता भाई। देखो, द रीजन वाई आएगा तो दैट आता है, तो दैट की कोई बात नहीं बोल रहा उसने। देखो इधर ध्यान दो, शी स्टेटेड, अच्छा ये बताओ स्टेटेड का मतलब क्या होता है? कहना, शी स्टेटेड टू मी फ्रेंकली, उसने मुझे फ्रेंकली सब कुछ कह दिया। शी स्टेटेड टू मी पोलाइटली, उसने मुझे पोलाइटली सब कुछ कह दिया। शी स्टेटेड टू मी ब्लंटली, शी सेड ब्लंटली, अबे आडवो, बी ब्रेवो में एरर है। एज ब्लंट एज नहीं होता, एज ब्लंटली एज। She stated to me as bluntly as she could. उसने जितना जितना मुंह फट वैसे कहना था, उसने मुंह फट करके कह दिया मुझे कि मेरा सजेशन उसको पसंद नहीं है, नहीं है, नहीं है। एक ढेले का तेरा सजेशन नहीं था। अब बात समझ में आ रही है। सिंपल स्टाइल, दिस स्टाइल वर्ब को मॉडिफाई करने के लिए, वर्ब को मॉडिफाई करने के लिए एक एडवर्ब आता है, एडजेक्टिव नहीं आता। जैसे जैसे एज होता है, उसके बाद पॉजिटिव डिग्री आती है, उसके बाद एज आता है। ये एडजेक्टिव में ही नहीं होता, ये एडवर्ब में भी होता है। एडवर्ब में कैसे? ब्लंटली, बी एल यू एन टी एल वाई, ब्लंटली एक पॉजिटिव डिग्री होता है एडवर्ब का। ब्लंटली का कंपैरेटिव फॉर्म होता है मोर ब्लंटली, बी एल यू एन टी एल वाई, और सुपरलेटिव फॉर्म ब्लंटली एडवर्ब का होता है मोस्ट ब्लंटली, बी एल यू एन टी एल वाई। ब्यूटीफुली, बी ई ए यू टी आई एफ यू डब्ल्यू एल वाई, ब्यूटीफुली का कंपैरेटिव फॉर्म होता है मोर ब्यूटीफुली, मोस्ट ब्यूटीफुली। क्या मेरी बात आपको समझ में आ रही है? क्या आपको मौत आ रही है? लेकिन मेरे ख्याल से मुझे लग रहा है कि आपको कंसेप्ट पाके यू गाइज आर मॉलिफाइड। My lovely friends, I want to give you the best of the best material. अगर मुझे दो मिनट लग भी जाते हैं क्वेश्चन को समझाने में तो क्या दिक्कत होगी? इधर अपना राज है, ये बाबूराव का स्टाइल है। समझ में आया? मौत नहीं आ रही है तो अगला क्वेश्चन बता दो फिर, ये ले। I'll be very very happy. Hardly any other monument. Hardly. सर ब्लंटली एजेक्टिव है, ब्लंटली एजेक्टिव अगर जिस दिन बनेगा उस दिन पाकिस्तान गोरी मिसाइल फेंक देगा हमारे ऊपर। ब्लंटली एडवर्ब होता है। अब मौत नहीं आ रही है सर, थैंक यू वीके। ब्लंटली एडवर्ब होता है आडू, ब्लंट एजेक्टिव होता है। ए ब्लंट नाइफ, बी एल यू एन टी, ब्लंट नाइफ, खुंडा चाकू, खुंडा समझते हो, रूंडा खुंडा। थैंक यू आर के वाई, विश्वजीत सिंह आर्या,
एडवर्ब का भी पॉजिटिव डिग्री बनता है मेरा बच्चा, एज ब्यूटीफुल। अब देखो ये एडजेक्टिव है धरानी, तो ये एडजेक्टिव आएगा एज प्लस पॉजिटिव प्लस एज, एज प्लस पॉजिटिव प्लस एज, ये ऐसे आएगा एज ब्यूटीफुल एज द ताजमहल। हार्डली एनी अदर मॉन्यूमेंट इन द वर्ल्ड इज एज ब्यूटीफुल एज द ताजमहल। ताजमहल किस किसने देखा, हाथ खड़े करना है, देखा है क्या? हाँ ताजमहल अच्छा बना हुआ, सिंबल ऑफ लव, सारे नाश होते हैं। औरंगजेब ने देखा है बुड्ढे ने सारे पैसे बर्बाद कर दिए, उसको जेल में गिरा, तू इधर आते पहले इधर आ, फिर वो किसने कहा लाखों रुपए लगाने के लिए। हार्डली एनी अदर मॉन्यूमेंट इन द वर्ल्ड इज एज ब्यूटीफुल एज द ताजमहल। माया सपने में देखा था मैंने, अच्छा क्या बात है, ये अगर आपने मुझे बता दिया मैं मान जाऊंगा। चल देखो, नहीं देखा, चलिए खतरनाक क्वेश्चन लेके आया हूँ ये, इसके लास्ट वाले जितने भी क्वेश्चन है बहुत खतरनाक है, पहली बार करा रहा हूं आज, आज तक कभी नहीं कराया मैंने ये आप लोगों को। यार क्या बात है, शाम तुम्हें के लिए तालियां बजा दो। राइट, यू हैव ए गुड सेंस ऑफ ह्यूमर, आई एडवाइज, ये सेंस ऑफ ह्यूमर ही बचा हुआ है बस, और कुछ है भी नहीं हमारे पास अभी। आई एडवाइज माई सन टू इंगेज टू कूलीज इंस्टेड ऑफ वन बिकॉज द लगेज वॉज टू मच हैवी। मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, एक होता है टू मच, एक होता है मच टू। कौन मुझे बताएगा इसका लॉजिक क्या, जरा बताना। देखो रवि, धरणी, विवेक, चैरी, मुकुल, कोमल, जरा देखो, टू मच अगर आएगा तो नाउन आ जाएगा, मच टू अगर आएगा तो एडजेक्टिव आ जाएगा, है क्या बात है। टू मच हैवी नहीं होता, मच टू हैवी, द लगेज वाज मच टू हैवी। देखा भाई साहब क्या क्वेश्चन लेके आए, मच टू हैवी, मच टू हैवी, कर लोगे रे, कर लोगे, अरे बोलो, अरे बोलो, अरे कुछ मुंह तो खोलो। क्लियर है, चलिए बहुत ही बढ़िया, शाबाश। टू मच के बाद नाउन आता है सर, इनफ के साथ भी ऐसा ही केस है, बिल्कुल ठीक बात है। इनफ, इनफ अगर आएगा तो स्मार्ट इनफ, तो एडजेक्टिव पहले आएगा और इनफ के बाद नाउन आएगा, ठीक है ऐसे। चलिए ओह यार रुक गया यार, नहीं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, मैं तो मेरे दो बैच अभी और पढ़ाने, एक आधी बार तुम भी आ जाओ यार पढ़ाने। चलिए चलिए, सबने बता दिया, कुमार रमन वाज, रमन वाज वन ऑफ दोज ग्रेट सन्स ऑफ इंडिया हु, सचिन साहब ना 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 ना, अंजलि अंजलि मेरे हाथों एक मर्डर होएगा और उसका नाम ए से बनता है। विश्वजीत, दिव्या, आई थिंक मुकुल, दे आर गिविंग द करेक्ट आंसर आई थिंक, बिकॉज ये हु जो होता है वो रिलेटिव प्रोनाउन है। रमन वाज वन ऑफ दोज ग्रेट सन्स ऑफ इंडिया हु हैव, इंडिया है तो फिर ओबीसी बात है, सन्स के लिए ही आया हुआ है वो, मेन वर्ड तो यही हो गया ना, सन्स ऑफ इंडिया, ठीक है ना, क्योंकि इंडिया के लिए तो मैं हु लगा नहीं सकता, यहाँ पे हैज की जगह पे हैव हो जाएगा, हु हैव एंड एवरलास्टिंग फेम फॉर साइंटिफिक रिसर्चेस। ग्रेट सन्स क्यों, क्यों ग्रेटेस्ट क्यों लगा रहे हो, क्यों आएगा, किस लिए आएगा, कमाल कर रहे हो, उधर तो देखेंगे आरपी के बाद क्या लगा हुआ है मेरे बच्चों, इधर ध्यान दो, कोई बात, कोई बात, देखो इधर ध्यान दो, ये हु जो होता है ये होता है रिलेटिव प्रोनाउन, ये क्या होता है रिलेटिव प्रोनाउन, खतरनाक क्वेश्चन है ये, इसके पहले एंसीडेंट होता है, लेकिन यहाँ पे सन्स ऑफ इंडिया लिखा हुआ है, लेकिन यार मेन वर्ड तो सन्स हो गया यार, आप बताओ ना, मैं इंडिया की बात थोड़ी कर रहा हूँ, दो ग्रेट सन्स की बात कर रहा हूँ, तो सन्स आएगा तो हैव नहीं आएगा जी, बोलिएगा जी, ठीक है हैव आएगा अकॉर्डिंग टू एंसीडेंट, हु हैड अर्नड भी तो हो सकता है।
अभी भी अगर बिल्कुल बात आपकी सही है, बिल्कुल ले सकते हो, हेड में भी ले सकते हो, ठीक है ना। लेकिन अभी भी है, कई लोग अभी भी रमन साहब को पढ़ते हैं, उनकी सर्जरी को करते हैं, तो आप क्यों पास्ट में लेके जा रहे हो? क्यों ना हम उनको अपने जिंदा रखे हैं, सीवी रमन साहब को क्या दिक्कत है आपको, बताओ इसमें करने में। टेक हेल्प विद आशीष, ऐसे मत करो काजू। सिर्फ ये अकेला रिलेटिव प्रोनाउन का केस ऐसा होता है जहां पर आपका वन ऑफ का रूल फेल हो जाता है। प्लीज फॉर गॉड से इस बात को देखो, रिसर्च वैसे नहीं होता है, रिसर्च ही होता है। मैं मानता हूं इस बात को, रिसर्च होता है, लेकिन सेंड रिसर्च आपका प्लूरल भी होता है, ठीक है। गॉट इट और नॉट? चलिए शाबाश, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपकी आंखों के सामने, गिव मी द आंसर फास्ट, आई विल बी हैप्पी। चलो जल्दी से करो शाबाश, 5 मिनट और रह गए बस, आई विल बी हैप्पी। थैंक यू काजू, थैंक यू। खतरनाक क्वेश्चन नहीं भाई साहब, जल्दी बताओ, टाइम नहीं है सर, मजा आ रहा है। रविराज आप प्लीज मेरे इस क्लास को रेगुलरिटी से देखो, यू आर अ गुड स्टूडेंट ऑफ माइंड, राइट। इसमें नो एरर आएगा, ये कंडीशनल सेंटेंस है, जो भी बच्चा मुझसे ग्रामर पढ़ा हुआ है ना, कंडीशनल को वो ऐसे रखता है, ऐसे करके, अब ये ऐसे करके, और वैसे पूछ लो इनसे, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट कुछ मिसिंग नहीं है, डिटेल्ड आंसर है इसका। इफ आई वर, अगर इफ आएगा सब्जेक्ट आएगा, वर आएगा टक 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 टक, सब्जेक्ट प्लस वुड प्लस वी वन, सब्जेक्ट प्लस वुड प्लस वी वन। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अनफुलफिल्ड डिजायर, अनफुलफिल्ड डिजायर, राइट। इफ आई वर इन हिज शूज आई वुड डाई विद शेम, अगर मैं उसकी जगह पे होता तो मैं तो शर्म के मारे मर ही जाता, लेकिन वो देख वो चिकना घड़ा अभी तक भी ऐसे पड़ा हुआ है। हमें भी पढ़ा दो सर ग्रामर, आ जाओ बेटा कहीं तो आ जाओ, ठीक है। मेरा तो ग्रामर ही पढ़ानी सारी जिंदगी, और करना क्या है बाजू, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपकी आंखों के सामने, गिव मी द आंसर फास्ट, कम ऑन, खतरनाक क्वेश्चन है, ध्यान से बताइएगा, पहले बता देते हैं, हाँ हमको मत बोलिएगा जी बाद में, समझे। He laid for half an hour unconscious until he was seen by a passing vehicle. सर ग्रामर को क्लास भी लेते हो क्या? अच्छा ग्रामर की बोल रही होगी, ग्रामर की क्लास भी लेते हो क्या? हाँ तो और क्या, अरे एक हफ्ते से एक महीना हो गया इस काम को चलते चलते, आप आ ही नहीं रहे, हम क्या करें। दिव्या मैं ऐसे नहीं मानूंगा, मुझे लॉजिक दो पहले, गिव मी द लॉजिक तब मानूंगा मैं ऐसे नहीं मानूंगा बिल्कुल भी, अंडरस्टैंड। ही लेड फॉर हाफ एन आवर अनकॉन्शियस, हाफ एन आवर अनकॉन्शियस, राइट, अंटिल ही वाज सीन बाय ए पासिंग व्हीकल, बाय ए पास, ही वाज लेड थोड़ी होगा यार, मुझे नहीं पता, ऐसे बोलोगे तुम सर अलग से, नहीं इसके अलावा नहीं है। सुबह आया करो आप, सुबह 8 बजे शाम को 6 बजे, और देखो जरा वो लेट, लेटने की स्पेलिंग होती है लाई, लाई का मतलब होता है लेटना, सेकंड फॉर्म क्या बनेगा रे, भावना कल पूछ भी रही थी, लाई ले और लेन, ले आएगा यहाँ पे वंदना, लेट नहीं आएगा मुकुल, प्लीज फॉर गॉड सेक सचिन, बिल्कुल गलत, लेन तो थर्ड फॉर्म है, जिंदगी को भी थर्ड फॉर्म नहीं आ सकता, लाई ले लेन, ही ले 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 ले, ये वाले वाला, ये वाला ले, ठीक है, लाई ले लेन होता है, ही ले आएगा, ही ले, हिले हिले, हिली हिली हास देसी, रिंकी आके पापा, ठीक है, आगे चलें, चलो एक और देखो, खतरनाक क्वेश्चन है भाई साहब, जल्दी बताओ। एरर फाइंड आउट करने में आप लोग सुनो जरा, सारे बच्चे एटीसी वाले जितने भी हैं, आप लोग एसवी अग्रीमेंट, नाउन, प्रोनाउन, आर्टिकल और टेंसेज, सिर्फ ये आर्टिकल पार्ट 5 चीजें पढ़ के चले जाओ, ठीक है। अभी भी आपके पास 10 दिन और टाइम बचा हुआ है, इतना काम करो, तुम्हें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ये 5 चैप्टर नहीं तो और पढ़ लो, मुझसे पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बात करो, बातचीत करो, ग्रुप में आ जाओ,
मुझे पूछ लो एक आधा क्वेश्चन मेरी तरफ फेंक के मारो, मैं बता दूंगा तुम्हारे को, एक बार क्लियर हो जाएगा तो 20 नंबर कम नहीं होते भाई। ये बीटेक एमटेक कर लेते हैं, डू डट डिज लगाना नहीं आता, पता है मेरा नू नहीं समझ मान दी करावा कहीं बीटेक में बताओ। हैविंग बीन फाउंड गिल्टी ऑन मर्डर नहीं होता, गिल्टी ऑफ मर्डर होता है, ए मत लगाइए बी लगाइए। हैविंग बीन फाउंड गिल्टी ऑफ मर्डर द अक्यूज्ड वाज सेंटेंस्ड टू डेथ। मर्डर ऑन मर्डर गलत है, बिल्कुल ही बात, गिल्टी ऑफ लेता है हमेशा अपने साथ में, अक्यूज्ड ए डबल सी यू एस सी डी अक्यूज्ड गिल्टी अक्यूज्ड गिल्टी हो जाएगा है ना, लाइक दिस ऐसे, ये गॉट इट ना, ऑफ आएगा। हाँ बिल्कुल इनफ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है वीके, लेकिन वो रेगुलर देख लो बस। कुछ खतरनाक क्वेश्चन है जरा बताइए, कौन बताएगा, आई विल बी हैप्पी। ये फिर क्लास है, जल्दी बताओ। The issues are complex and has been obscured by the factors. Very good. क्योंकि issues की बात हो रही है, R की बात हुई है, the issue complex and has been क्यों आएगा जब issues की बात हो रही है? Issues अगर plural है तो has been ना होकर के have been आएगा, have been obscured by other factors. बात समझ में आया के बात समझ में नहीं आया, बात समझ में आया के बात समझ में नहीं आया, क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, जल्दी बताइए, लो जल्दी बताओ, कम ऑन, मैं भी देख लूं क्या होता है इसमें। अ मोर इरेशनल वर्ल्ड इसमें क्या बताओ, मैं खुद ही समझ नहीं आ रहा। गोपाल कोहली बोलो सर डिटेल लगा दो, अच्छा क्यों लगा दें बताना जरा। इरेशनल वर्ल्ड तो है ये भी, ए इरेशनल, इरेशनल में क्या गलती है? प्रतीक बी ब्रवो, प्रतीक एंड प्रीति, यू टेल मी द लॉजिक एंड आई विल गिव यू अ कॉफी, कम ऑन जल्दी करो, टाइम नहीं है, टेल मी द लॉजिक, बट टेल मी द लॉजिक। ए मोर इरेशनल वर्ल्ड, अबे टू की जगह देना, शांतनु के लिए तालियां बजा दो भाई, शांतनु की तालियां बजा दो, शांतनु शर्मा कॉफी कहां पे नहीं बता दो, देन आएगा भाई, क्यों? अरे कंपैरिजन हो रहा है यार, टू द वन नहीं होएगा, टू देन आएगा, देन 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 प्रतीक, टू दिस वन नहीं, देन दिस वन, क्योंकि एक वर्ल्ड वो है जिसमें हम जी रहे हैं, एक हम भी कल्पना कर रहे हैं, तो इससे इससे बेवकूफ रखा हो जाएगा, बताना जरा। जब सब कुछ यहीं छोड़ के जाना है, इतनी अफरा तफरी क्यों मचा रखी है, समझे? एक क्वेश्चन और ले लो यार, खतरनाक क्वेश्चन है यार, मेरा मन कर रहा था इस क्वेश्चन को तुम्हें बताने का, लास्ट क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा, ठीक है? और जरा बता दो इसका आंसर क्या आएगा, जब तक मैं तुम्हारे लिए कुछ बना लेता हूँ। इधर प्लस नाउन टप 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 और प्लस नाउन, नीदर प्लस नाउन नॉर प्लस नाउन, नॉट ओनली प्लस नाउन बट ऑल्सो प्लस नाउन। तो मैं आपको बता दूं प्यारे बच्चों, ये ठीक अपनी चॉइस के पहले आते हैं, ठीक है ना, ये चॉइस के ठीक पहले आते हैं। अगर ये चॉइस के ठीक पहले आते हैं, अगर ये चॉइस के ठीक पहले आते हैं, He not only comes there ना होकर के ये होएगा, he comes there not only आएगा for swimming but also for coaching new, not only comes after comes रवि देखो, not only come after comes, he comes there not only ऐसे आएगा, not only for swimming। कौन बच्चा मुझे बताएगा कि यहाँ पे जो चॉइस है वो किस किस में है? एक तो फॉर स्विमिंग में चॉइस है और एक कोचिंग में चॉइस है। वो स्विमिंग करने ही नहीं आता, वो स्विमिंग सिखाने भी आता है, कोरोना आ गया ना, धक्के खा रहे हैं, नॉट ओनली बट ऑल्सो। लो जी साहब,
अच्छी लगी हो क्लास तो बताइएगा, नहीं अच्छी लगी हो तो बताइएगा। जितना एक क्लास में काम हो सकता है उससे कहीं ज़्यादा मैं आपको काम कराने की कोशिश करता हूँ। ये पीडीएफ मैं आपको सेंड कर दूंगा, पीडीएफ आपको सेंड कर दूंगा, तो इससे आप लोगों को और भी ज़्यादा क्वेश्चन जो बचा हुआ होगा आप उसको भी कर लेना। थैंक यू फॉर बीइंग पेशेंट विद मी। मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि आप लोगों ने क्लास को अच्छे तरीके से अटेंड करते हो, एंड आई लिटरली आई एम इंडीड फॉर्चुनेट कि मेरे पास आप जैसे बच्चे हैं। वंदना, प्रीति, शांतनु, भावना, काजू, रवि, मुकुल, आशीष, कोमल, सागर, यू गाइज आर माई लाइफ, आई ब्रीद इन यूर कंपनी। थैंक्स अ लॉट। जय हिंद।